मैडम चलते हैं। तैयार हो सब लोग? मर मत जाना बस। उतरते के साथ मरने वाला सिलसिला खत्म किया जाए। 15 रिजॉर्ट। ठीक है ना? यहाँ से देखते हैं पहुंच सकते पैराडाइज रिजॉर्ट। फॉलो कर लो भाई लोग। जसवीर जैस। फॉलो कर लो भाई, पैराडाइज रिजॉर्ट चलते हैं। ये जसवीर जैस की चीज़ है। चल भाई अकेले ही कर लेते हैं। ये मैप यार थोड़ा छोटा तो है। थोड़ा नहीं, इनका बहुत छोटा है। ये अपने पाजी का होटल है भाई। तो मैं देखने जाए कितने लोग कर रहे हैं आजू बाजू। क्या नहीं जाना है, दिशा चेंज कर दे। यही एक आगे दिख गया। देखो भाई मैं तो सीधा उतरूंगा इधर। इधर मिलते हैं क्यूबीजेड असॉल्ट राइफल। एक एकेएम। एक पेन किलर। एक यूजीआई। टू किल्स भी हो गए। दिन की शुरुआत अच्छी रही आज। रिलोड हो गया। इधर मेरे पास एक रिलोड कर। मार, उसका गोली खत्म हो गया। मार साले को। ये देखो वो है भाई। मगर तुम लोग क्या कर रहे हो यार? उसका गोली खत्म है, मैं जहां मारा। कौन सा गोली खत्म है? तुम लोग का ग्राफिक्स ऐसा क्यों आ रहा है? अच्छा भाई साहब ठीक हुआ। मेरा तो ठीक है। दो किल मिलने के बाद मेरा दिन खराब हो गया। यहाँ पे देखो कॉर्नर में राइट हैंड साइड, लेफ्ट हैंड साइड पे मारा एक, लेफ्ट हैंड साइड एक मारा था हाँ। यही एक किल है तेरा। हमारे क्यूबी जेट पड़ा है शायद उधर सामने। आगे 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 दीवार के उस साइड। दीवार के उस साइड। उधर लेफ्ट लेफ्ट। कौन सा गन है? कार्ल 98। उस पर 8x लगता है। लेकिन उसका रिलोड टाइम बहुत ज्यादा है। ऊपर चल जाना। उसमें बहुत आवाज करता है यार।
क्यों? ऐसे अंधों की तरह मत भागा कर, देख लिया कर आसपास कोई है कि नहीं है। इसीलिए तुम हमेशा मर जाता है। मैं तो मरा, रीलोड हो गया मेरा गन ही टाइम टाइम पे। एक गोली बची थी, सबका दिमाग खराब। और मैट तुम कुछ बोल नहीं रही। मैं तुम का बोल रही। ये भाई अच्छी बात मचाने लगी हुई है एकदम। देखो यहाँ पे ये वाला राइफल उठाओ, पीछे वाला। पीछे पीछे पीछे। पीछे बाबा। सुनना ही नहीं है सोमा दास को। खुद कहीं गोली चलाई हो, कोई नहीं चला रहा है। ये लूट पाट करके भागना चालू कर दी सोमा दास को। आराम से ही घर के लोग हो सकते हैं। देखो आजू बाजू कोई है तुम्हारे जो दौड़ रहा है। पीछे देखो पीछे। कौन सा? क्यूबीजेड बहुत अच्छा है भाई, सनसनाट फायर करता है एकदम। अभी तो तुम अंधाधुंध फायर करो ना। बहुत तेज फायर करता है, लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट। हाँ राइट। मारो। अरे इसको बोल दो तुमको नहीं। तुमसे ज्यादा किल तो सोमा दास का हो गया जी। ये निकलो अब यहाँ से, क्या कर रहा है यहाँ? पेन किलर खा लो। इसको इसको इसको। सिक्स एक्स है आगे, आगे सिक्स एक्स है। आगे वाला सिक्स एक्स है। सिक्स एक्स है। चलो हम आते हैं।
4 नंबर को वही मार दिया पाजी को। जाके रिवाइव कर लो, कर सकते हो तो। नहीं पहुंच पाएगा आई गेस। सोमा दास तो लेटी हुई है। किल्ड बाय सचिन सिंह। घुमाओ। राइट राइट। राइट। उधर पे ही। सौम्या जी इधर उधर जाओ। पीछे। बच गई, उसका गन रीलोड हो रहा था। अपना गन रीलोड करो। सामने घर में जाके घुस जाओ। रेड जोन है। अपना गन रीलोड करो सोमा। अरे ये अपना स्पीकर बंद रखी है क्या जी? सामने से कुछ पड़ा है। सोमा सामने से कुछ पड़ा है। पूरे सेक्शन तो सुनो जी। क्या हुआ, 4x था क्या? सोमा गन रीलोड करो। सोमा गन रीलोड करो। लेफ्ट हैंड साइड देखो, गोली चल रहा है। इसमें ग्राफिक्स का साउंड कुछ ज्यादा ही आता है।
गेम फंस रहा है क्या तू? भाई कवर ले लेके जाना। यहाँ पे एक घर है जिसके ऊपर छत पे चढ़ सकते हैं। यहाँ नहीं, पार्क में। इस पे छत पे भी चढ़ सकता है। उस रूम से सीढ़ी है ऊपर जाने का, बगल में। इधर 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 राइट साइड। इधर ही देख, खिड़की उड़की में गोली चलते हुए नजर आ जाएगा कहीं ना कहीं। सामने वाली बिल्डिंग के खिड़की में है। अरे कहाँ चला रहा है गोली? सामने वाली बिल्डिंग की खिड़की में नहीं चलेगा गोली, क्योंकि वो खिड़की रेटेड है, उस पर चढ़ने का कुछ नहीं बना है। नहीं बने हैं, उधर उधर से नहीं चलेगा गोली। उसके आगे वाली बिल्डिंग से चल सकती है। आगे आगे आगे, राइट हैंड साइड पे। यहाँ से उस छत पे कूद जा। अभी जैसे कूदते हैं दौड़ पे, आप पीछे से जंप मार। वाह क्या जंप मारा है। वो देख आगे जो घर है ना, उसके छत पे हो सकते हैं, खिड़की पे। तो इधर से अंदर से जाना, कवर से बाहर निकल के जा रहा है। ग्रेनेड उठा ले, काम आएगा अगर मिले तो। इसमें बोले तो थे, इसमें ऊपर जाने का नहीं है। बोल रहा हूँ ग्रेनेड उठा ले, काम आएगा बाद में फेंकने के किसी घर में। घुस के जो बैठे रहते हैं ना। इधर तो राइट हैंड साइड पे पार्क में, लेफ्ट हैंड साइड सॉरी। पार्क हुआ तो उधर पे। चल निकल, छिपा क्या है। तेज रहते को भाई। इधर कोई आ रहा है, लेफ्ट हैंड साइड से। देख सामने से भी कोई आ रहा है, सामने सामने। पैर का तो निशान बना आ रहा है। इधर ऊपर नहीं भाई, नीचे ही से। ऊपर से कहाँ से आएगा?
चल पहले कवर ले अपना। सामने देख, सामने ऊपर देखा करना, नीचे क्या देखता है। सीधा रखा करना सामने, तो तभी तो दिखेगा। चल भाग आगे। भाग, तेरे ही पीछे है वो। जोन। जोन तेरे जस्ट पीछे है भाई, स्टार्ट हो गया श्रिंक करना। बस ठीक है, बस बस। वहाँ ऊपर जाके बैठ जाना तू, ऊपर उधर साइड। बैठ जा कोना में एकदम, इधर मुंडी करके। उधर से कोई नहीं आने वाला पीछे से। हाँ, जो आएगा इधर से ही आएगा। मार साले को। रिलोड करके रखा कर भाई। मेरा भी ऐसा ही, हम गए थे। साला एक गोली बचा था जब रिलोड कर रहे थे। पीछे वैसे तो कोई नहीं आएगा, दीवार के धीरे से नहीं आएगा। दीवार तो बैठा कौन रहा। सब इसी में खत्म होगा। वो देख वहां पे आ गया। घुसेगा अब अंदर ही वो। इधर से घुसे। गुड। मैट तो वहां बाहर कहाँ जा रही है। अरे नहीं आएगा भाई तुम्हारे तक। लेटा होगा कहीं। मिल गया चिकन डिनर।